Hello friends, welcome to my channel Foodie and Moodie, food that change your mood। मैं हूँ श्वेता पटेल और आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ एक बहुत ही इजी और क्विक रेसिपी जिसका नाम है कॉर्न पकौड़ा। कॉर्न यानी कि मकई मॉनसून सीजन में बहुत इजीली अवेलेबल होती है और सबको बहुत पसंद भी आती है। तो आज हम मकई को यूज़ करके उसके पकौड़े बनाने वाले हैं। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं कॉर्न पकौड़ा। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ली है बॉईल की हुई मकई, उसके दाने निकाल के उसको मैश करके रखा हुआ है। आधा बाउल बेसन लिया है, 1 बाउल हरा धनिया, अदरक हरी मिर्च और लहसुन का पेस्ट लिया है 2 टीस्पून, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा धनिया पाउडर और थोड़ा लाल मिर्च पाउडर। अब हम एक मिक्सिंग बाउल ले लेंगे। बाउल के अंदर जो बॉईल किए हुए मकई के दाने हैं जिसको मैश करके रखा था वो ऐड कर लेंगे। उसके अंदर हम आधा बाउल बेसन ऐड करेंगे। अदरक हरी मिर्च और लहसुन का जो पेस्ट हमने बना के रखा है वो ऐड कर देंगे इसमें। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। अब इसमें हरा धनिया भी ऐड कर देंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि ये बहुत अच्छी तरीके से बाइंड हो जाए। अगर आपको पकौड़े खट्टे मीठे पसंद हो तो इसमें आप थोड़ा सा लेमन और शुगर भी ऐड कर सकते हो। इस तरह के पकौड़े भी बहुत अच्छे बनते हैं। इसको अभी हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये अभी बिल्कुल रेडी भी हो चुका है। इसको आप अपनी पसंद से कोई भी शेप में बना सकते हो। मैं यहाँ पे राउंड शेप बना के तैयार कर लेती हूँ। ये हमारे पकौड़े मैंने तैयार कर लिए हैं राउंड शेप बना के और ऑयल हमने गरम करने के लिए रख दिया था जो अभी गरम हो चुका है। तो हम अपने पकौड़े फ्राई करना शुरू करेंगे। ऑयल हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही रखना है। इस तरह से एक एक करके हमारे पकौड़े फ्राई करना हम शुरू करेंगे। शुरू में हम अपने पकौड़ों को चलाएंगे नहीं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं तो खुल जाने का डर रहता है। तो थोड़ी देर तक हम इसे ऐसे ही फ्राई होने देंगे। अब ये थोड़े से हार्ड हो चुके हैं तो अब हम धीरे धीरे से इसे चलाएंगे थोड़ा सा ताकि ये हर तरफ से अच्छे से फ्राई भी हो जाए। पकौड़े हल्के ब्राउन कलर के हो जाए तब तक हमें इसे फ्राई करने हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे पकौड़े हल्के ब्राउन कलर के हो चुके हैं, बहुत अच्छे से तैयार हो गए हैं। ये देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं पकौड़े। अब मैं इसे ऑयल एब्जॉर्बिंग पेपर पे निकाल लूँगी ताकि एक्सेस जो ऑयल है वो सारा रिमूव हो जाए। आप इन पकौड़ों को अपनी मनपसंद कोई भी चटनी के साथ आप सर्व कर सकते हैं या फिर सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप मेरी ये रेसिपी ज़रूर से बनाएं, ज़रूर ट्राई करें और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।